हे विलेजर, हेलो हेलो। मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि तुम्हारी वीडियो इतनी अच्छी कैसे जाती है, मेरे को बताओ। क्योंकि मेरे पास साउंड इफेक्ट है ना। मैं वो साउंड इफेक्ट लूँ कहाँ से? अरे सिंपल प्रोसेस है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर और एक लिंक होगी, उसमें जाकर डाउनलोड कर ले। 100 से प्लस साउंड इफेक्ट है उसमें। हाँ रुक जा, अभी मैं जाता हूँ, डाउनलोड करके आता हूँ। गाइस तो अब मैं दिखाता हूँ आपको साउंड इफेक्ट, एक दो दिखाता हूँ, क्योंकि 500 दिखाते में बहुत टाइम चल जाएगा, इसलिए दिखाता हूँ। चलो देखो।